वाह, तुम्हारे पास गोल्डन रिट्रीवर है, मैं इसको घुमा सकता हूँ। घुमा लो पर ये भाग जाता है, ध्यान से। अरे तू टेंशन मत ले, मैं डॉगी को मस्त करके संभाल लेता हूँ। चलो। अरे ध्यान से पकड़ो उसको। कहाँ भाग गया कुत्ता? अब वो लड़की मेरी जान ले लेगी। अगर कल मेरा कुत्ता नहीं मिला ना, फिर बताऊंगी मैं तुम्हें। हाँ टेंशन मत लो। बेबी ये लो, मैंने तुम्हारा कुत्ता ढूंढ ही दिया। ये नहीं मेरा कुत्ता गोल्डन कलर का था। अरे काला इसलिए हो गया क्योंकि मैंने इसको नहला दिया था, उसके बाद इसको धूप में रख दिया था बेबी। क्या? धूप में रखने के बाद मेरा गोल्डन कुत्ता काला हो गया? जेरी रुक तो सही, रुक। पता नहीं क्या हो गया मेरे जेरी को। वाह,